मैं गवाह हूं साथ में। ये गवाह राइट बताएंगे सर कितना हो रहा है? हाँ राइट बताइए सर कितना पैसे की कमी आ रही है। बहुत बढ़िया लगा, बहुत थेरेपी हुआ है। हाँ कैसा था सारा ट्रीटमेंट अच्छा? बहुत बढ़िया। मैं छोड़ो अब साइड मैं तेज बुखार चाहिए। हो गया? ठीक है मजा आ गया। मजा आ गया, बाप रे बाप। अच्छा उठ जाओ। एक नंबर। एक नंबर। आगे की तरफ झुको अब। झुकने में कोई दिक्कत आ रही है? नहीं, अभी ओवरऑल कैसा लग रहा है पूरी बॉडी? बढ़िया बढ़िया? हल्का लग रहा है। पेन जो था ऑन अ स्केल ऑफ 10 जब आप आए थे अभी कितना रेट करोगे 10 में से? 10 में से कम तो 6 कर देंगे। 6 कर देंगे ना? वेरी गुड। जब तक आपसे वहाँ ट्रीटमेंट नहीं हुआ था, देखो मैं दवाई सब में बहुत वो कर परेशान। बहुत कर दिया। मैंने आपको बताया नहीं, हाँ, आपको हाँ, रिपोर्ट हाँ। दिखाऊंगा ना संडे। बस मुझे थोड़ा एक चीज से 72 चीज हो गया, दिक्कत ये है। दवाई की वजह